वही कह रहे थे इसी तरह में भी वीडियो ले रहे हैं। स्वागत है सर। थैंक यू। शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो। ये सोलफुल गाना लिखा था राजा मेंदिया लिखा जी, जिसमें दर्द है कि मैं फिर से मिल सकूंगा कि नहीं। तो बिछड़ने का गम या फिर से ना मिलने का, जुदाई का जो दर्द होता है, उस दर्द को मैंने इस कविता में ढालने की कोशिश की है। शीर्षक है सुबह का भूला। सुबह का भूला जब शाम को घर लौटे तो उसे भूला नहीं कहते। सुबह का भूला जब शाम को घर लौटे तो उसे भूला नहीं कहते। मगर उस शाम जब मैं घर लौटा वो घर ही नहीं था जहाँ तुम थे रहते। मगर उस शाम जब मैं घर लौटा तो वो घर ही नहीं था जहाँ तुम थे रहते। जिंदगी की सुबह और शाम के बीच न जाने बीत गई कितनी ही बातें। जिंदगी की सुबह और शाम के बीच न जाने बीत गई कितनी ही बातें। बुझे बुझे से कुछ दिन बीते, उजली चमकीली अमावस की रातें। तिनका जोड़ा था दिल के तारों से, तिनका जोड़ा था दिल के तारों से। गूंदी थी दिल की मिट्टी अपने ही हाथों से। फिर न जाने ओझल कहाँ हो गए तुम इन आँखों से। फिर न जाने ओझल कहाँ हो गए तुम इन आँखों से। तुमको पुकारते रहे हम तो तुमको पुकारते रहे, हम तो तुमको पुकारते रहे। उजड़ी थी बस्ती थे वीरान शहर के रास्ते। उजड़ी थी बस्ती थे वीरान शहर के रास्ते। उजड़ी थी बस्ती थे वीरान शहर के रास्ते। तुमको कहाँ कहाँ पुकारा मैं तो तुम्हारे वास्ते। हर पेड़ कटा था देखा जंगल को काटते। फिर किससे हम पूछते किस नीड़ पे तुम हो रहते। फिर किससे हम पूछते तुम किस नीड़ पे हो रहते। सुबह का भूला अगर शाम को लौटे तो उसे भूला नहीं कहते थे। मगर जिस शाम में घर लौटा वो घर ही नहीं था जहाँ तुम थे रहते, जहाँ तुम थे रहते। वाह। एक और छोटी सी कविता है। हमारे समाज में रेप के ऊपर काफ़ी लिखा गया है, बट एक उत्पीड़न है जिसके ऊपर काफ़ी कम लिखा गया है, वो है चाइल्ड अब्यूज़। मैं मनोविज्ञान का विद्यार्थी रह चुका हूँ। मैं जानता हूँ कि बच्चा जब बड़ा भी हो जाए तो उसको जो नापाक हाथों ने छुआ है तो उसकी हर सांस में उसके अपने ही मांस की दुर्गंध आती है जब तक वो बूढ़ा होता है। तो यही दर्द है। इस कविता में कुछ शब्द यूज़ की है मैंने जो सिंबॉलिक है। गिद्ध है, फूल है, तितली है, भौरे हैं। तो इनको आप समझने की कोशिश कीजिए। आशा है सभी लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो शीर्षक है गिद्ध। मेरी अच्छाइयों का सभी ने फ़ायदा ही लिया। मेरी अच्छाइयों का सभी ने फ़ायदा ही लिया। ये बात अलग है किसी ने कम तो किसी ने ज़्यादा लिया। क्या बात। फूलों से कांटों से सभी से प्यार किया। फूलों से कांटों से सभी से प्यार किया। कांटों ने मांगा लहू तो फूलों से शीतल हुआ। वाह वाह वाह। अच्छा। रंगीन तितलियां और काले काले भंवरों के साथ रहा। रंगीन तितलियां और काले काले भंवरों के साथ रहा। और गिद्धों को भी पक्षियों में स्थान दिया। और गिद्धों को भी पक्षियों में स्थान दिया। मगर गिद्ध तो गिद्ध है सदा मासी नोचा किए। मगर गिद्ध तो गिद्ध है सदा मासी नोचा किए। प्रकृति का नियम है शायद मुझे पंचमहाभूत का किए। प्रकृति का नियम है शायद मुझे पंचमहाभूत का किए। मगर तुम तो थे मेरे अपने, मेरे अजीज। मगर तुम तो थे मेरे अजीज, मेरे अपने। जैसे परम पूज्य परमात्मा गिद्धों ने तो मासी नोचा। तुमने नोच ली मेरी आत्मा। तुमने नोच ली मेरी आत्मा। धन्यवाद। बहुत ही प्यारा। एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए कुंवर सोम जी के लिए।